तो गाइस एक साइड पाए थे हम जिसमें प्रॉब्लम आ रही थी, कूलिंग नहीं कर रहा है एसी। तो ये विंडो एसी है और कैरियर का एसी है, ये देख सकते हैं। तो इसे हमने पूरा खोल लिया है और इसे हमने चेक करा है। तो इसमें जो लीक है और प्रेशर इसमें जो है 350 आ गया, ये देख सकते हैं। और जो लीक है वो यहाँ पे है, ये देख सकते हैं। तो इसका डिस्चार्जिंग लीक है, बाकी सारी तरफ से हमने चेक कर लिया, ये देख सकते हैं। बाल्टी में झाग बना के तब हमने चेक करा है। ये रहा, सारा ओके है, सर्विस इसकी कर दी है। और यहाँ से लीक है, अब इस पर वेल्ड करके फिर चालू करेंगे, गैस डालेंगे।